हेलो फ्रेंड, वेलकम टू चैनल नॉलेज ऑफ फार्मेसी। आज हम डिस्कस करेंगे हेल्थ एजुकेशन एंड कम्युनिटी फार्मेसी का एक टॉपिक जो कि डी फॉर्म फर्स्ट ईयर का है। कम्युनिकेबल डिजीज़, जो कम्युनिकेबल यानी एक दूसरे से जो ट्रांसफ़र हो जाए वो डिजीज़ में हम रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन, जो हमारी रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट से जो इन्फेक्शन होता है, जो डिजीज़ काज होती हैं, उनके बारे में हम देखेंगे, ठीक, या फिर अध्ययन करेंगे। तो हुपिंग कफ को हम कुकुर खांसी या काली खांसी बोलते हैं हिंदी में। तो इट इज़ एन इन्फेक्शंस डिजीज काज्ड बाई बोर्डेटेला परट्यूटिस। इट इज ये रिस्पॉन्सिबल होता है, इट अकर्स यंग चिल्ड्रन, इट इज ए करेक्टरिस्टिक बाई माइल्ड फीवर एंड इरिटिंग कफ, मतलब हल्का बुखार आएगा और इरिटिंग कफ आएगा। अकर्स इन सीरियस ऑफ पैराऑक्सीमस मतलब कंपी के साथ खांसी आएगी। विदाउट ब्रीथिंग इन फाइनल रिस्पायरेटरी हुप, ठीक। तो इसमें जो है ये सिम्टम नज़र आते हैं, स्नेजिंग होगी और कफिंग होगी। तो ये सारे सिम्टम आप अगर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है तो लिख सकते हैं। स्टेज ऑफ हुपिंग कफ की कौन कौन सी स्टेज होती है तो इसे हम देखते हैं। अगर कुछ स्टेज इसमें दी हुई हैं तो कैटेरियल स्टेज लिस्टिंग ऑफ 10 डेज, जो कैटेरियल मतलब प्रत्यस्यायी मतलब प्रत्यस्यी, जो ज़्यादा कैटेरियल स्टेज होती है 10 डेज की होती है, यानी 10 दिन की होती है। पैराक्सोमल स्टेज ऑफ 2 to 4 वीक्स, यानी 2 हफ्ते से 4 हफ्ते तक ये पैराक्सोमल स्टेज होती है। इसका मतलब होता है कंपकपी के साथ खांसी कितने दिन आएगी, 2 हफ्ते से 4 हफ्ते तक, यानी 2 to 4, ठीक। और कॉन्वलेंट स्टेज ऑफ लिस्टिंग फॉर 1 to 2 वीक्स, इसमें क्या होगा, स्वास्थ्य लाभ जिसे हम बोलते हैं। स्टेज ऑफ लिस्टिंग 1 to वीक्स, कॉन्वलेंट स्टेज ऑफ लिस्टिंग 1 to वीक्स, ठीक। तो इसमें जो है स्वास्थ्य लाभ होगा कि स्वास्थ्य लाभ में कुछ अच्छे यानी लाभ होने लगेंगे 1 से 2 वीक्स में, ठीक। और द इलनेस जनरली लिस्ट 6 to 8 वीक्स, ये जो है जनरल जो है, जो इलनेस जो है, बीमारी जो है, ये लिस्ट जो है क्या कहते हैं, लास्ट मतलब ठीक होगी कितने दिन में, 6 to 8, यानी 6 हफ्ते से 8 हफ्ते तक, ठीक। और कॉम्प्लिकेशन ऑफ पैराट्यूटिस, मतलब कॉम्प्लिकेशन क्या है, तो इसमें क्या क्या कॉम्प्लिकेशन है, ये क्या होगा, ब्रांचाइटिस, ब्रांचोपल्निमोनिया एंड ब्रांचाइटिस, मतलब निमोनिया का मतलब क्या होगा, डिस्चार्ज, नोजल डिस्चार्ज होगा और ये सब होंगे। और इन वायलेंस ऑफ कफ में भी काज सब कंजक्शन ऑफ हेमोराइज, कफ जो है जम जाएगा, हेमोराइज हो जाएगा और कंजंशन काज होगा, यानी सांस लेने में तकलीफ होगी। ये सब कॉम्प्लिकेशन आती हैं। और ट्रांसमिशन यानी डिजीज कैसे ट्रांसफ़र होती है, तो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन इन्फेक्टेड पेशेंट, इसका इन्फेक्शन का मेन सोर्स है कि इन्फेक्टन जो इन्फेक्टेड पर्सन है वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन या थ्रॉट फॉर्मुलेट माने होगा कि उसके कपड़े यूज करने से या उसके क्लॉथ या ग्लास वेयर जो भी हो, तो ये जो है जो भी ऑब्जेक्ट मटेरियल हैं उनको यूज करने से होता है, ठीक। प्रिवेंशन ऑफ कंट्रोल, प्रिवेंशन कैसे करेंगे, अर्ली डायग्नोसिक, यानी हम अर्ली तुरंत डायग्नोसिक करेंगे, एग्जामिनेशन करेंगे। नोज ऑफ थ्रोट सिक्रेशन, जो नोज और थ्रोट का सिक्रेशन हो रहा है यानी स्राव हो रहा है, नोजल डिस्चार्ज हो रहा है, उसका जो है सैंपल लेके ये करते हैं। आइसोलेशन ऑफ कॉन्टैक्ट ऑफ केस, मतलब जो उनको सेपरेट स्थान पे रखेंगे, आइसोलेट करेंगे, ठीक। और ट्रीटमेंट ऑफ क्या कहते हैं, ट्रीटमेंट के लिए एरिथ्रोमाइसिन, यानी एजिथ्रो नहीं, एरिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक्स देंगे। एक्टिव इम्यूनाइजेशन विथ पैराडाइटिस वैक्सीन, डीडीटी वैक्सीन जो उसमें पढ़े थे, क्या कहते हैं, टिटनिस, डिप्थीरिया एंड हेपेटाइटिस, ये तीनों होता है। तो ये वैक्सीन इम्यूनाइजेशन के लिए देते हैं। पैसिव इम्यूनाइजेशन विथ हाइपर इम्यून गामा ग्लोबिन, ठीक।
इस तरीके से इम्यूनाइजेशन करते हैं। ओके थैंक्स, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।